Welcome to your YouTube channel, Study with Sonal. And here I am with exercise 4.2, which we were doing, and we are on lecture number 5. And those who are new to my channel, let me tell you, we are here, I'm here with you, totally for education purpose. This channel is totally dedicated to that, for 9th, 10th, 11th, 12th, and for engineering also, and every maths trick, whichever is possible, science trick, social science trick, you can get anything here. So keep watching my videos, who are watching, thank you so much. And let's start determinants. Theek hai, exercise 4.2 hum log kar rahe the, 8th question we have done. So this is our question number 9 for today. We'll start with this. Kya hai, main yahan likh deti hu question number 9. Left hand side hai hamara, x, y, z, x square, y square, z square, y, z, z, x, x, y. This is your left hand side. And right hand side kya hai? X minus y, y minus z, z minus x, and x, y, y, z, z, x. Theek hai? Toh humko right hand side lana hai. To start with this question, is par 1, 1, 1 nahi dikh raha hai, right? So we have to see our right hand side. Kya hai right hand side mein? X minus y, y minus z, z minus x, and this. Theek hai? To karein start. Kaise? Subtraction jo hum pehle bhi karte the, r1 ko r1 minus r2 agar karun, I will get x minus y, right? And y minus z kaise milega agar hum r2 mein se r3 ko subtract karte hain. So r2 changes to r2 minus r3. ठीक है, क्या आ जाएगा? x minus y, पहले r1 minus r2 कर रहे हैं, यहाँ x square minus y square, and here I will get yz minus zx, right? r2 minus r3 में y minus z, y square minus z square, zx minus xy, and then r3 में z, z square, xy. Correct. Now, can we take something common? यहाँ से कुछ common आ रहा है, z, है ना? और यहाँ पे identity apply हो रही है, a plus b, a minus b. So do that in the next step. X minus y, here I can apply a minus b, a plus b. यहाँ z common आ रहा है, अंदर बचेगा y minus x. Correct. यहाँ पे y minus z, y plus z. Here I can take x common, अंदर z minus y. Right? Z, z square, xy. I can take something common if you can see. X my r1 को ध्यान से देखेगा. X minus y, x minus y. Here also x minus y. लेकिन जब हम x minus y common लेते हैं तो माइनस रह जाता है, क्योंकि ये y माइनस x है और हम क्या कॉमन ले रहे हैं? x माइनस y. करेक्ट. सो टेकिंग x माइनस y, तो r1 से आ रहा है. क्या r2 से कुछ कॉमन आ रहा है? y माइनस z. और सी, मुझको ये चाहिए भी लेफ्ट अपनी राइट हैंड साइड में x माइनस y और y माइनस z. ठीक है ना? टेकिंग x माइनस y and y minus z common from r1 and r2 respectively. तो मैं ये common ले रही हूँ, अंदर क्या बच जाएगा? ये पूरा common लिया 1, x minus y यहाँ से क्या? तो x plus y. यहाँ पे x minus y common लिया, so minus 1 बच जाएगा, माइनस वन इंटू जेड माइनस जेड. करेक्ट. हियर आई एम टेकिंग वाई माइनस जेड कॉमन, तो वन वाई प्लस जेड एज इट इज, एंड वाई माइनस जेड यहाँ से लिया, इसको अपोजिट कॉमन लिया, तो माइनस एक्स माइनस बचेगा, माइनस एक्स हो जाएगा. ठीक है.
यू कैन सी हमने दो फैक्टर्स कॉमन ले लिया, यहाँ पे हमको कितने फैक्टर्स चाहिए, 1, 2, 3, 4, 4 हैं, आधा काम हो गया है. गुड. सो इन द नेक्स्ट, जब भी आपके पास 1 1 आए, ट्राई टू मेक जीरोज. सो आई एम गिविंग यू द हिंट हियर व्हाट यू कैन डू नाउ. यहाँ पे मैं सब्ट्रैक्ट कर सकती हूँ, राइट? यस, आई एम डूइंग दैट. R1 को मैं सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ R1 माइनस R2 से, तो क्या आ जाएगा, 1 - 1, 0. हियर सब्ट्रैक्ट ऑल्सो, वेन यू सब्ट्रैक्ट x प्लस वाई वाई प्लस जेड, सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से y कैंसिल, यू विल गेट x माइनस जेड. एंड हियर माइनस जेड माइनस ऑफ माइनस एक्स विच इज प्लस एक्स, एंड यू कैन राइट इट एज x माइनस जेड. यू कैन सी, करेक्ट? एंड देन देन यहाँ क्या बचा, 1, और मैंने कुछ चेंजेस नहीं किए हैं अभी, ठीक है इतना. अभी ऐसा करने से कुछ कॉमन आ रहा है, कहाँ से कॉमन आ रहा है, R1 से कॉमन आ रहा है, क्या x माइनस जेड, एक्स माइनस जेड कॉमन ले लेते हैं. डो आई वॉन्ट जेड माइनस एक्स, बट कोई नहीं, वी कैन चेंज दैट. आई हैव डन इट इन माई प्रीवियस लेक्चर ऑल्सो, उसमें भी ऐसा सम था, तो माइनस हमने अंदर एब्जॉर्ब किया रहा था, ठीक है ना. तो भी मैं लिख लेती हूँ, क्या टेक एक्स माइनस जेड कॉमन फ्रॉम R1, तो ये क्या आ रहा है, एक्स माइनस वाई वाई माइनस जेड, जेड माइनस सॉरी एक्स माइनस जेड ही लिया है अभी तो मैंने कॉमन, है ना. अंदर क्या बचेगा, 0 था यहाँ, 1 1, एंड देन 1 जेड जेड स्क्वायर एक्स वाई वाई प्लस जेड, एंड हियर आई हैव ओनली माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है. तो ये हमारा बच गया है अभी, माइनस एक्स है सॉरी, यहाँ पे हमारा क्या है, माइनस एक्स. अच्छा, अभी और कुछ किया जा सकता है क्या, कर सकते हैं. अभी हम क्या कर सकते हैं, वी कैन सब्ट्रैक्ट. यहाँ पे मैं इसको सब्ट्रैक्ट, दिस इज माइनस एक्स, ठीक है ना, कंफ्यूज मत होना, दिस इज माइनस एक्स. यहाँ पे मैं सब्ट्रैक्ट कर सकती हूँ, और ठीक है, कर देते हैं. C2 को चेंज कर रही हूँ, C2 माइनस C3, सो दैट आई कैन गेट 1 more 0, देन आई विल एक्सपैंड x माइनस वाई वाई माइनस जेड एक्स माइनस जेड, 0 1 z एज इट इज, यहाँ पे क्या आ जाएगा, 0, एंड देन व्हेन यू सब्ट्रैक्ट y प्लस जेड माइनस ऑफ माइनस प्लस x एंड जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई, एंड इट इज एज इट इज 1 - x, x y, ठीक है. सो नाउ इज जस्ट व्हाट आई नीड टू डू, जस्ट एक्सपैंड इट अलॉन्ग R1, सो ईजी. जब भी, इसीलिए मैं कह रही हूँ मैक्सिमम जीरो जब आप बना लेंगे, काम बहुत आसान हो जाएगा हमारा. एक्स माइनस वाई वाई माइनस जेड एक्स माइनस जेड, सो 1 के अलॉन्ग एक्सपैंड किया, द विल गेट जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई माइनस जेड, ये क्या, ये क्या, माइनस जेड इन टू वाई प्लस जेड प्लस एक्स, ठीक है. अभी इसको सॉल्व कर देते हैं, एक्स माइनस वाई वाई माइनस जेड जेड माइनस एक्स माइनस जेड इन टू 1, कितना आ रहा है, जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई ब्रैकेट ओपन माइनस जेड वाई माइनस जेड स्क्वायर माइनस प्लस माइनस जेड एक्स, करेक्ट? सो व्हाट आई विल गेट, कुछ कैंसिल आउट हो रहा है जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर, दैट्स इट, और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है. बट यू कैन सी माइनस एक्स वाई माइनस वाई जेड माइनस जेड एक्स, यहाँ से माइनस कॉमन लेती हूँ, ठीक है ना, नेगेटिव बाहर ले लिया मैंने, क्या बच जाएगा, एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स, ठीक है.
एंड इस नेगेटिव को मैं यहाँ एब्जॉर्ब करा सकते हैं अंदर, तो कितना आ जाएगा वो जेड माइनस एक्स. वेरी गुड. सो वी विल गेट ये नेगेटिव यहाँ ले लिया, जेड माइनस एक्स एक्स वाई प्लस वाई जेड प्लस जेड एक्स. यस एंड वी गॉट द आंसर. दिस इज योर व्हाट राइट हैंड साइड हैंस प्रूफ. सो क्वेश्चंस आर इजी, यू जस्ट नीड टू फॉलो द सेम पैटर्न ऑल द वे एंड यू विल गिफ्ट डेफिनेटली गेट द आंसर. थकना मना है, हारना मना है. ओके सो लेट्स डू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज वेरी इजी. Question number 10. So what is that? X plus 4, 2x, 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 and that is the question. I'm writing it down. And I will show you left, right, both. Question number 10, first part. X plus 4, 2x, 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 x plus 4, x plus 4. You can see x plus 4 is a diagonal here. And all the way we have 2x, 2x, 2x. Right hand side mein what we need to do, 5x plus 4 and then 4 minus x whole square. Yes, how to get this? See, there's no one, right? And nothing we can take common. You can see R1 se kuch common nahi aa raha, R2 se bhi nahi, R3 se bhi nahi. But we can do one thing here. What? I have 5x plus 4, so I can add up all these and R1 ko I can change as R1 plus R2 plus R3, correct? Usse, pehle usko hit and try hote hain, pehle usko alag se check kar lena. 2x plus x, 3x, then add R3 also, 3x plus 2x, yes, I'm getting 5x. And it is same with other rows also. So I'm doing that, 5x plus 4, this is also 5x plus 4 and then 5x plus 4, correct? And R2 and R3 as it is, usme I'm not changing anything, theek hai? Abhi, saamne dikh raha hai, common liya ja sakta hai, so take 5x plus 4 common from R1. तो R1 से common लेते हैं, क्या बच जाएगा वहाँ 1 1 1, and then same R2 as it is है, R3 भी as it is है. Now the question becomes so easy and you can try it before me. ऐसे 1 1 वाले में हमने fix कर रखा है, C1 से C2 subtract करेंगे हम, ठीक है, फिक्स है. एंड C2 से C3 करेंगे, ठीक है. सो डू दैट. 0 0 तो बना एटलीस्ट. एंड देन व्हेन यू सब्ट्रैक्टेड 2x माइनस एक्स माइनस 4, सो विल गेट x माइनस 4, करेक्ट. 2x माइनस 2x 0, बहुत 0 बन रहे हैं, दैट इज अ गुड साइन. ये 1 माइनस 1 0, x plus 4 minus 2x, you will get how much? Minus x plus 4, no issues. When you subtract this, tumko kya mil jayega? 2x minus x, x minus 4 and 1, 2x, x plus 4, correct? So, either take common or expand it because it's not at all difficult now. Kuch difficult bacha nahi hai. Because agar main R1 ke along expand karungi, 1 hai. Just cross multiply and we have zeros also. So expand it. Dekho, 3 step mein ho raha hai answer. Expanding along R1. Because 0 banane ke baad aadha kaam, matlab 90% work is over. So 1 is there. We'll do kya? ये तो नहीं लिखना है, ये क्या, दिस गॉन दिस गॉन, क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स माइनस 4 इंटू एक्स माइनस 4, एक्स माइनस 4 द होल स्क्वायर, एंड ये 0 तो 0 ही है. सो यस, अच्छा भी लेकिन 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 जो हमारा राइट हैंड साइड है दैट इज 4 माइनस एक्स, एंड व्हाट वी आर गेटिंग इट इज एक्स माइनस 4. यू नो दैट वन थिंग टुडे आई एम टेलिंग यू, क्या ये किसी ने बताया आपको a माइनस b होल स्क्वायर और b माइनस a होल स्क्वायर सेम होता है? आगे पीछे करने से स्क्वायर में फ़र्क नहीं पड़ता, यू नो दैट.
You know that. Okay. Shall I explain it to you how? So if you open the formula here, if you apply the identity, you will get a squared plus b squared minus ab. And if you apply identity here, you will get again same b squared plus a squared minus b or ab, one and same thing. So both are same, correct? Isiliye, isko kuch nahi, you can directly write it as 4 minus x whole square. And this is your right hand side. Yes, we have done this question also. Yo. Okay, so let's do the next part, that is 10th second part. Students, 10th first humne yahan kiya, 10th second ye main de rahi hoon, samajh gaya hoga aapko main kya karne wali hoon. Question number 10 second part is homework, and let me know ki hua ya nahi, then again I will show it to you. Agar nahi hota to ho jayega kyunki ta humne kar liya hai. Okay, let's do the question number 11 now. Question number 10 homework mein hai, karna hai aap logon ko, theek hai na? And homework students here, aur aap kar sakte hain jo bhi aap yahan kar rahe hain, repeat it in your notebook, do it with me and repeat it again. So maths ki NCERT humko teen bar karni hai, so that we can get 95% marks easily. 100 marks ke liye bataungi kya karna hai, theek hai? 11th ka first part, this is the question, I'm writing it down. 11th first part, a minus b minus c, 2a 2a, 2b b minus c minus a 2b, and then 2c 2c, c minus a minus b is equal to a plus b plus c the whole cube. ठीक है, ये हमारा question है. This is your left hand side, this is your right hand side. ठीक है, okay. कुछ common नहीं आ रहा है, as you can see. वन वन भी नहीं है, तो ऐसे में हमने क्या किया यूजुअली? बिल्कुल सही, हम ऐड कर देंगे आर वन को आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री. वाई इज़ इट सो? बिकॉज इफ़ यू आर इट, एक बार इसको रफ में करके पहले ही चेक कर लेना चाहिए हमको, है ना? हमेशा डू दैट. माइनस बी प्लस टू बी बी, माइनस सी प्लस टू सी सी, ऐसा यहाँ पे भी हो रहा है, तो कितना आ जाएगा? ए प्लस बी प्लस सी, एंड हियर सेम टू ए ए बचेगा, देन बी देन सी, हियर ऑल्सो ए प्लस बी प्लस सी, एंड देन ऑल दिस. ठीक है, देन यू कैन टेक, हाँ भी समझ गया, सेम पैटर्न वी आर फॉलोइंग, है ना, सेम स्टेप्स हैं. टेक ए प्लस बी प्लस सी कॉमन फ्रॉम आर वन, तो कितना मिल जाएगा हमको? वन वन वन, एंड देन टू बी के करेक्ट, एंड वी हैव वन. नाउ वन के बाद हमको क्या करना होता है? वी हैव टू मेक द मैक्सिमम ज़ीरोज, करेक्ट? तो ज़ीरोज़ बना लेते हैं. सी वन को आई एम चेंजिंग, कैसे बनाएंगे? माइनस करके, सी वन माइनस सी टू करती हूँ पहले तो मैं, एंड साथ ही में यहाँ पे भी ज़ीरो बना लेते हैं. सी टू को चेंज कर देते हैं सी टू माइनस सी थ्री. कुछ नहीं है, बहुत आसान है, यू जस्ट ट्रस्ट योर सेल्फ एंड योर टीचर. ओके, वन माइनस वन ज़ीरो आ जाएगा. यहाँ पर अगर मैं करूँगी टू बी माइनस बी बी, माइनस माइनस प्लस सी, माइनस माइनस प्लस ए, देन अगेन ज़ीरो. यहाँ पे अगर मैंने किया ज़ीरो, बी माइनस सी माइनस ए माइनस टू बी, यू विल गेट माइनस ए माइनस बी माइनस सी, एंड हियर विल गेट टू सी माइनस सी विच इज़ सी. ये दोनों प्लस हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं. देखिए यहाँ पे एक मैं करके दिखाती हूँ आपको, लास्ट वाला किया मैंने. व्हेन यू ओपन इट यू विल गेट सी माइनस माइनस प्लस ए माइनस माइनस प्लस बी. ठीक है, सो यू विल गेट ए प्लस बी प्लस सी, वन टू बी सी माइनस ए माइनस बी.
correct. So this is how we do it. And we have the maximum zeros now. There's no problem then. Just expand it along R1. When I expand it along R1, expanding along R1, तो मुझे क्या मिल जाएगा? ये क्या, ठीक है? Cross multiply, you will get a plus b plus c whole square and minus 0, correct? And हमें चाहिए क्या था? See, a plus b plus c whole cube चाहिए था, जो कि हमारा answer आ गया. Right hand side. See, matrices and determinants both are easy. 100% हमको इसमें scores करना है. And इसमें 13 marks in total हमको बनता है. 13 marks का आता है, matrices and determinants. ठीक है? So we have done this question. Let's do the next question, which is quite similar to that. But we need to do it. Okay? हर question maths में करना है, क्योंकि कोई भी question वहाँ आए, so we don't have time to... you can say हमें फबल नहीं होना है. We have to do it. अटकना नहीं है हमको. So second part, x plus y, 11th का second part, x plus 5 plus 2z, z x y plus z plus 2x, x y z plus x plus 2y. And twice of this. ठीक है, अभी हमको ये लेफ्ट हैंड साइड दिया हुआ है, ये हमारा राइट हैंड साइड है ना. फिर से वही कोशिश करते हैं, कॉमन नहीं ले सकते हैं, सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं, वन नहीं है अभी हमारे पास, तो हम क्या करने वाले हैं इसमें. कैन यू सी क्या मैं वही प्रॉपर्टी R1 प्लस R2 प्लस R3 लगा सकती हूँ? Before writing, just apply. 2z, z, 3, 4. अरे वाह, 4z हो रहा है. क्या चाहिए क्या 4z हमको? यहाँ 2x हो रहा है. So we can't apply the addition of rows वाला application. We should do, हमें क्या करना चाहिए? हमें columns को add करना चाहिए. Apply. C1 को C1, C2, C3. Correct? And then, you will get कितना? X plus X, 2X. 2Y plus 2Z. Same with this. ये है, इसमें add किया Z, 2Z. And ये भी add हुआ, 2Y, 2Z. इसमें सब add किया और यहाँ लिखा. तो same मिल रहा है मुझको. ठीक है ना? यही तो मुझे चाहिए. At least X plus Y plus Z चाहिए. Not this though. Two common लेके वही आना है वाला. Don't worry. When study of Sonal is there for you, there for you. Okay, sorry. It's okay. Can we take, yahan se two common lete hain pehle to. Then we'll do anything else. In the next step. Two common liya ja sakta tha, humne liya. Jo easily dikhta hai pehle, wo step kar lena chahiye. Can take this common, like take common from C1. Column 1 से मैंने common लिया, ठीक है ना? अंदर क्या बचा? 1, 1, 1, then x, y, y plus z plus 2x, x, y, z plus x plus 2y, है ना? तो अभी हम काफ़ी करीब आ गए हैं हमारी राइट हैंड साइड के. आई वॉन्ट क्यू, बट एटलीस्ट एक तो आया. अभी 1 है, क्या करना है? मैक्सिमम जीरोस बनाना है, तो बना लेते हैं. R1 को चेंज कर रही हूँ R1 माइनस R2, सो दैट आई कैन गेट 0. देन सेम मैं ये करती हूँ, आप देख सकते हैं पहले के लेक्चर्स भी सब कुछ सेम ही हो रहा है, सेम स्टेप्स फॉलो हो रहे हैं, ताकि आप लोगों को एक स्टेप बार बार करके दिमाग में फिट हो जाए. राइट? सो नाउ 1 माइनस 1 0, व्हेन यू सब्ट्रैक्ट दिस यू विल गेट x माइनस 2x माइनस x. सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस 5 माइनस z,
and here y minus y 0. ठीक है, अभी नेक्स्ट आर टू माइनस आर थ्री यू विल गेट 0. When you subtract it, you will get x plus 5 plus z. And here it is what? y minus 5 minus 5. And subtraction mein aa jayega minus x minus 5 minus z. Then 1 x. Yeah. ठीक है? Okay. Now it's my favorite step. What is that? Expanding along. किसके along करें यार, वन के along, सीवन के along, सीवन के along, क्योंकि दो जीरो हमने बना चुके हैं. ये यो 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 ओके सॉरी सीवन के along expand करते हैं. ये जाएगा, ये जाएगा, then we will do this. ओके क्या expanding along सीवन. कितना आ जाएगा? माइनस माइनस एक्स माइनस वाई माइनस जेड. व्हेन यू एक्सपैंड इट अलोंग वन स्क्वायर हो रहा है. यू कैन सी माइनस एक्स माइनस वाई माइनस जेड उधर जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा एंड दिस विल बी जीरो. सो वी आर गेटिंग दिस. माइनस से फ़र्क नहीं पड़ता है, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. तो क्योंकि माइनस कॉमन होगी स्क्वायर के अंदर ही, वो प्लस हो जाता है. And in total, I get this whole cube. Okay, so this is your right hand side. Hence, proofs. I guess आपको ये सारे questions समझ आ रहे होंगे. We left with only 3 main questions, और उसके बाद वो MCQ ही हैं. ठीक है. So we'll finish it soon. Till then, आप ये lecture का practice कीजिए. And those who are new to my channel, and those who are regularly watching, even keep sharing. Because education is all about sharing. Knowledge is all about sharing. Knowledge बांटने से बढ़ता है. किसी ने सच ही कहा. Okay. So, till then, subscribe my channel. Again, those who are new. ठीक है? And, like also, comment also, if you are getting any problem. Till then, take care. Bye-bye. Shabba khair. Love you all.